तारा, ये ओम साउंड और शिवजी का क्या कनेक्शन है? ये सिर्फ एक साउंड नहीं है, ये तो यूनिवर्स की फर्स्ट हार्ट बीट मानी जाती है। वेट, सीरियसली? कहते हैं जब भगवान शिवा डीप मेडिटेशन में थे, इतनी डीप कि पूरा यूनिवर्स शांत हो गया था। लाइक टोटल साइलेंस। एग्जैक्टली, कंप्लीट साइलेंस। फिर क्या हुआ? उनके डमरू से एक सॉफ्ट बट सुपर पावरफुल वाइब्रेशन निकली। ओम। सो ओम सबसे फर्स्ट साउंड था एवर? हाँ, कहते हैं इसी वाइब्रेशन से ही पूरा यूनिवर्स स्टार्ट हुआ। इसलिए लोग मेडिटेशन में ओम चैंट करते हैं। बिल्कुल, ओम चैंट करने से हम उसी पीस और एनर्जी से कनेक्ट करते हैं। वाओ! और पता है, शिवजी को ओमकार भी कहते हैं। ये उनके 108 नेम्स में से एक है। लगता है शिवजी की स्टोरीज कभी एंड ही नहीं होंगी। हाँ कबीर, क्योंकि उनमें पूरा यूनिवर्स ही रहता है। Like and subscribe for more such videos.